ऑस्ट्रेलियन तोतों के घर को तैयार करने के लिए मैंने इनके घर में कलरफुल मटकियां लगा दी। आज के मिनी व्लॉग में इस गंदे से कमरे को मैं साफ करके इसमें एक कॉलोनी बनाने वाला हूँ। सबसे पहले इस कॉलोनी में जो ही गंद पड़ा था सबसे पहले मैंने उसको इकट्ठा करके बाहर फेंकना शुरू कर दिया। छोटे छोटे पत्थर पड़े थे तो उसको मैंने जल्दी से बाहर फेंक के झाड़ू लगाना शुरू कर दिया। अल्हम्दुलिल्लाह ये छोटा सा रूम तैयार हो गया। अब बारी है ये मटकियां कलरफुल ले आने की। पिछली वीडियो में आप सबने देखा होगा मैंने कुछ मटकियां घर में कलर की थी। अब इनको ले जाने हैं उसी सेटअप न्यू सेटअप पे सारी मैं कलरफुल मटकियां ले आया और अब बारी है इसको उस कमरे में ले जाने की। सारी मटकियां मैं कमरे में ले आना। अब बारी है इसको लगाने की। मटकियां जो है वो 3-4 कलर में है तो ये बहुत ही खूबसूरत लग रही थी। फिर से मैंने इनको लाइन में लगाना शुरू कर दिया। इन कलरफुल मटकियों को मैं कील और तार से लगा रहा हूँ तो ये मजबूती से लग रही है। ये जो मेरे पास कलरफुल मटकियां ये टोटल 16 है। मुझे इसमें और कितनी मटकियां लगानी चाहिए और